जी, तो आज मैंने मीशो से मंगा दिया है एक और पार्सल जो कि आ गया है। अब इसे जल्दी से ओपन करते हैं कि फटाफट से इसमें क्या आया है। तो मैंने मंगाया है फ़ोटो फ्रेम मीशो से। देखते हैं इसकी क्वालिटी कैसी आई है। तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, मुझे काफ़ी अच्छे लगे हैं। वाइट कलर में मंगाए थे, सेम जैसा दिखाया गया था वैसे ही दोनों तरफ से हैंग कर सकते हैं। तो मुझे तो ये बहुत पसंद है। प्राइस की बात करूँ तो 240 के 6 मिले मुझे। आई रियली लव इट।